यहाँ पे बैठे हर एक शख्स उससे रिलेट कर सकता है, क्योंकि हर एक शख्स के लाइफ में कभी ना कभी एक ऐसा इंसान जरूर आया होगा जो पहले तो बहुत अच्छा बन के दिखाया होगा, लेकिन उसने बाद में अपना असली रंग उसे दिखा दिया होगा। जैसे हम हिंदी में वो वर्ड दुबला यूज कर सकते हैं, तो वो वह कुछ इस तरह है कि जल्द पहचान ले उन लोगों को जो दो चेहरे रखकर सामने एक दूसरे प्यार जताते हो। जल्द पहचान ले उन लोगों को जो दो चेहरे रखकर सामने एक दूसरे प्यार जताते हो, तेरे सामने तेरे जीत में खुश होकर दिल से तेरी हार मनाते हो। दूर रहे उन लोगों से जो पीछे कुछ और सामने कुछ और दिखाते हो, दूर रहे उन लोगों से जो पीछे कुछ और सामने कुछ और दिखाते हो, तेरे सामने तेरे दुख में दुखी होकर मन ही मन मुस्कुराते हो। रूबरू ना हो उनसे वो तेरे लिए ना सही है, तू रूबरू ना हो उनसे वो तेरे लिए ना सही है, तू भरोसे की क्या बात करेगा उनसे, वो तो एतबार के लिए बने ही नहीं है। उनके चेहरे पर एक अलग ही नकाब होता है, उनके चेहरे पर एक अलग ही नकाब होता है, वो बाहर से दिखते तो साफ हैं पर दिल में उनके दाग होता है। वो अक्सर मीठी बातों से मन मोहना जानते हैं, वो अक्सर मीठी बातों से मन मोहना जानते हैं, लेकिन पीठ पीछे खंजर बखूबी घोंपना जानते हैं। तू उनसे रुखसत ना हो वो तुझे बदहाल कर देंगे, तू उनसे रुखसत ना हो वो तुझे बदहाल कर देंगे, अपना काम निकल जाने पर वो तुझे हलाल कर देंगे। बना दूरी उनसे इससे पहले कि वक्त गुजर जाए, बना दूरी उनसे इससे पहले कि वक्त गुजर जाए, कुछ कर ऐसा कि उनके चेहरे से ये झूठ का नकाब उतर जाए। बचा खुद को और बचा दूसरों को भी उनकी मक्कारी से, बचा खुद को और बचा दूसरों को भी उनकी मक्कारी से, क्योंकि वो दिल जीतना जानते हैं अपनी चोरी से और चकारी से। उन्हें पहचान लिया तो तुझे मिलेगा नया सवेरा, वरना तेरी जिंदगी पूरी काली रात है, तू भरोसे की क्या बात करेगा उनसे, वो तो एतबार के लिए बन ही नहीं है। निकल बाहर और आजमा खुद को, ना बन मोहताज उनकी झूठी दिलासों का, तू निकल बाहर और आजमा खुद को, ना बन मोहताज उनके झूठी दिलासों का, अब मुंह तोड़ जवाब दे दुनिया के झूठे बकवासों का। तू आग है खुद की हिम्मत को पहचान, तू निकल बाहर और खुद का लोहा मान। अरे छोड़ दे उनका दामन वो झूठे हम सफर बनते हैं, छोड़ दे उनका दामन वो झूठे हम सफर बनते हैं, थाम दामन किसी भरोसेमंद का और उनसे कह कि चल नए सफर पर चलते हैं, चल अब नए शिखर पर चलते हैं। थैंक यू। अब पास नहीं हम उस मिट्टी के, पर वहां जाने की तरफ हमें बड़ा सताती है। अब पास नहीं हम उस मिट्टी के, पर वहां जाने की तरफ हमें बड़ा सताती है, अब तो हर त्योहार में हमें अपने घर की याद आती है। ना जाने कब इतने बड़े हो गए, ना जाने कब इतने बड़े हो गए, अपने घर से ही दूर जा खड़े हो गए, अब तो मुश्किल से ही वक्त मिल पाता है, कभी कभी ही सुकून अब ये दिल पाता है। दुनिया में लाखों खुशियां हो भरेगी, मैं ना इस लाइन पे तालियां चाहूंगा अगर आप लोग इससे इत्तेफाक रखते हो, कि दुनिया में लाखों खुशियां हो भरेगी, पर वो माँ के गोद में सर रखने वाली खुशी के बाद आती है। अब पढ़ाई है, कमाई है, भाग दौड़ है, आवाजाही है, अब पढ़ाई है, कमाई है, भाग दौड़ है, आवाजाही है, हर दिन हर घड़ी हर पल हमारी वक्त से लड़ाई है। छुट्टियों में भी अब हम दूर ही रह जाते हैं, छुट्टियों में भी अब हम दूर ही रह जाते हैं, कभी कभी ही हम अपने शहर लौट पाते हैं। दूसरों को परिवार के साथ देखकर जहन में, दूसरों को परिवार के साथ देख के जहन में बचपन की हर घड़ी आती है, अब तो हर त्योहार में हमें अपने घर की याद आती है। त्योहार की तैयारी महीने पहले से करना, त्योहार की तैयारी महीने पहले से करना, भाई से बहन से दिल भर लड़ना, त्योहार मनाने के निराले तरीके थे, त्योहार मनाने के निराले तरीके थे, अरे हमारी बदमाशी के कुछ अलग ही सलीके थे। अब तो बस तस्वीरों में ही घर में मनाए हर त्योहार को याद करते हैं, अब तो तस्वीरों में ही घर में मनाए हर त्योहार को याद करते हैं, मन ही मन घुटते हैं, रोते हैं,
पर घर वालों को बताया तो कहीं वो भी दुखी ना हो जाए, इसलिए उन्हें कहने से डरते हैं। हाय हाय क्या बात। माँ के हाथ का खाना उन त्योहारों में, खिलौना खरीदना उन बाजारों में, सबसे मुश्किल काम पापा के जेब से पैसे निकलवाना, शाम को दोस्तों के साथ उन गलियों में मौज उड़ाना, अपने शहर के हर रौनक में, अपने घर में त्योहार के हर रौनक में क्या धूम मचाया करते थे। अब तो त्योहार सो के गुजर जाते हैं, हम भी त्योहार मनाते थे जब अपने घर में हुआ करते थे। अब तो घर में बिताए हर एक पल की याद आती है, अब हर त्योहार में हमें अपने घर की याद। ओ, ओ, क्या बात है।